एक लड़की जो अपनी बहन की जगह एक अनजान अमीर लड़के से शादी नहीं करना चाहती थी, गलती से उस लड़के को दीवार से पकड़ लेती है। लड़का हैरान और उसके परिवार वाले और बहन भी दंग रह जाते हैं। लड़की सबके सामने कहती है कि वह शादी करने के लिए तैयार है, जिससे उसकी बहन को बचाया जा सके। हालांकि जैसे ही वह जाने लगती है, लड़का उसे रोकता है और कहता है कि ऐसा करना गलत है और इसके लिए कानून भी है। तभी लड़के का असिस्टेंट कॉल करके बताता है कि उसकी शादी की बात उसके परिवार ने तय कर दी है। लड़की तुरंत उसका फोन छीन लेती है और शादी के लिए हाँ कह देती है, ताकि दोनों अपने परिवार के दबाव से बच सके। वे रजिस्टर ऑफिस में शादी कर लेते हैं, लेकिन लड़का अपनी पहचान छिपाता है और खुद को गरीब बताता है। कुछ समय बाद उसका असिस्टेंट उसे लग्जरी गाड़ी से लेने आता है, जिससे लड़की को सच्चाई पता चलती है। लड़की भी अमीर निकली, लेकिन दोनों ने अपनी असल पहचान छिपाई। अब दोनों साथ हैं, एक दूसरे का सहारा बनकर।